अपने ही घर में अपनी बीवी की पर्स से चोरी कर रहे हो? हाँ, मुझे लगा था कि तुम सुधर जाओगे, लेकिन हर बार यू प्रूव मी रॉन्ग। अपनी सैलरी से मैं हर महीने पैसे बचाती रही उस लॉयर की फीस के लिए, ताकि तुम्हें तुम्हारी खोई हुई जॉब वापस मिल सके। बाबू, वारागर्दी करते थे, अब चोरी भी करने लगे हो। अगर किसी दिन जरूरत पड़ी तो जाके मुझे ही बेच दोगे। खुद को तुम्हारी बीवी बोलते हुए मुझे शर्म आती है। कब सुधरोगे? तो मुझे हमेशा लगता है कि वो मैं ही हूँ जिसकी वजह से ये सब हो रहा है। जीना हराम।